अरे भाई एक बिरलवी शाह साहब आप पर बहुत इतरा मेरे पे तो एक क्या बेशुमार करते हैं तो उसमें क्या अगर हम हजरत अली के दौर पर होते तो उनके मुखालिफ पर ये तो मैं इसका जवाब दे चुका हूँ ना मेरे भाई इन्होंने भी यही करना था जो मेरे दिल की बात है वो ये है कि वल्लाह अगर कभी उस जमाने के अंदर हम मौजूद होते या मैं मोहम्मद अशरफ कादरी मौजूद होता तो मैं तलवार उठा के मौला अली रजी अल्लाह तला के साथ होता और मौला अली रजी अल्लाह तु की तरफ से हजरत अमीर मुआवजा के लश्कर के साथ मैं लड़ता ये तो हमारे अकीदे का तकाजा नासबियों का नजरिया क्या है जी दोनों मुश्तद थे है जी अब हमें ये फैसला करने का हक नहीं पहुँचता की हम कहें के, के किस का इश्तिहादी था और किसका इश्हासा बेकसूर बेखता हजरत मुआविया ये नारा मुंह में नासिबियत है इससे नासिबियत यानी हजरत अली के जमाने में आपने न्यूट्रल हो जाना था कहते हैं ना जी हजरत अली के हमने साथी होना था तो हजरत अली के जब साथी होना था तो हजरत अली की बात नहीं माननी थी हजरत अली ने आपकी ड्यूटी लगानी थी ना क्या मंडो इन्हों तो फिर तुम कह रही थी मैं थोड़ी तो गल नहीं माननी बिल्कुल सिंपल बात है जो हमने की है इसमें कौन सी गलत बात है वैसे तो आप कहते हैं मैं हजूर के जमाने में होता तो कभी कदमों से लिपटता तो कभी तेरी वो छड़ी होता तो तेरी जी मैं जूती होता तो मैं मदीने की जर्रे होता और फलाना होता आगे अग्गे भी ना कुछ करना कुछ भी नहीं सी खाली नारे मारने समझे तो ये बात बिल्कुल ठीक ही है इसमें कोई गलत बात नहीं है सिंपल फार्मूला लेकिन ये बात चुभी इसलिए उनको वो कहते हैं इसका दिमाग किधर गया है यह बात उनको चुभी है अदरवाइज तो कोई मसला नहीं है आठ भी आप किसी सुन्नी बरेलवी देवबंदी बी दोबंदी से पूछ लें कि हजरत अली हाक पे थे हाँ जी हाक पे थे हाक का साथ देना चाहिए जीत देना चाहिए फिर उससे अगला सवाल करें कि हजरत अली के जमाने में अगर होते तो आप किसकी बात करते कहते जी हजरत अली की करते और हजरत अली जब हुक्म देते कि ये मेरे मुखालफी के खिलाफ तलवार उठाओ तो तुम क्या कहते है? मैंने तुम्हारी बात नहीं माननी तो बहती टूट जाती जहलीत की मौत आप मरते यही होना था ना तो इन्होंने क्या कहना था हाँ जी बिल्कुल उठाते तो तलवार सिर्फ पे तो नहीं हजरत अली ने उठाई है अहले शाम पे भी उठाई है अहले सिफीन पे अहले जमल के ऊपर इसमें गलत बात कौन सी हो गई है नहीं नहीं आप कैसे भई हमने कहा हम उन, उस जमाने में होते तो उस जमाने में तो हम खुद साहबी होते हैं और उसके बाद आपको तो हम ये कहेंगे जब दो साहब आपस में लड़ पड़े तो आप तो नहीं बोल सकते तो एक सहाबी इंजीनियर को एक चौदवी सदी का मौलवी कैसे पूछ सकता है बात है ना आपकी डॉक्ट्रिन में और मजे की बात कि सेम अल्फाज इमाम अबू हनीफा से भी साबित हैं कि उन्होंने अपने शागि से फरमाया जानते हो अहल शाम हमसे क्यों बुक्स रखते हैं इसलिए कि हमारा ये अकीदा है कि अगर हम मौला अली के जमाने में होते तो उनके साथ मिलकर हजरत मुआविया रदी अल्लाह तताल करते जी तो नबीर इस्लाम ने जो कहा मेरे अहल्ब के साथ उसने सलूक करना है मैंने वो पिछले दिनों इसके ऊपर पूरी वीडियो रिकॉर्ड करा दी है तब ये साफ कर दी इनकी सही मुस्लिम सेवन जीरो थ्री फाइव ऑफ कैमरा जवाब दे जी मैंने ऑफ कैमरा वही कहना है जो इन कैमरा कहना है मुनाफिक के नाम जब हजरत उजैफ़ा इबन जमान को बताए गए तो अमारिबन यासिर को भी वो नाम नहीं पता थे तो जो नाम अमार अबिन यासिर को नहीं पता वो नाम मैं आपको कैसे बता सकता हूँ तो राजधार रसूल थे ना उजैफ़ा इबन जमान उनको बताए गए और दूसरा ये भी याद रखें अगर किसी शख्स की मौत दुबैला फोड़े से हुई है इसका यह मतलब नहीं कि वह मुनाफिक है हां उन मुनाफकिन के बारे में आया कि उनकी मौत दुबैला फोड़े से होगी जो सही मुस्लिम की हदीस है यह नहीं है कि जिसे भी दुबैला फोड़ा निकले वह मुनाफिक है इसको यूं समझे नबीलास्लाम ने बुहारी मुस्लिम में खवारिज की निशानी बताई कि वह सर मुंडाएंगे अब इसका क्या मतलब है कि जो सर मुंडाए वो खवारजी हो जाएगा नहीं मौला अली भी मुडवाते थे अब उदौद में मौलाली कहते हैं जब से मैंने रसुल्ला से सुना सल्लाउद के अंदर यह हदीस मौजूद है कि जिसका गुसल में कोई बाल भी खुश्क रह गया तो उसे अजाब दिया जाएगा तो मैंने अपने सर के साथ दुश्मनी की और सर के बाल मुडवा दिए मौला अली की मोहब्बत की वजह से हम खबारिद से नफरत रखते हैं लेकिन जहां तक सर मुडाने का सवाल है वह मौला अली भी मुडवा रहे हैं और हारजी भी लेकिन ये निशानी खबारिज की जो बयान की इसका ये मतलब कतन नहीं है कि जो भी मुंडाएगा उसको खारजी कह दिया जाएगा जिसे भी दुबैला फोड़ा निकले जरूरी नहीं हो मुनाफिक होगा ठीक है को नबी ने फरमाया था जब फितने होंगे तो आप मुसलमानों की जमात या अमीर से चमट जाना जी जी बिल्कुल यही है ना जी और हजरत उजैफा ने यही नसीहत मोहम्मद बिन उजैफा अपने बेटे को की थी उन्होंने तो साथ ये कहा था कि जिस तरफ हजरत अली हों उनके साथ होना तो फितनों के दौर में जब अमीर मौजूद हो ना तो बिल्कुल जब खुलफा राशिदीन अमीर के तौर पर मौजूद थे हम यही कहते हैं कि हदीस स्पेसिफिकली उनके ऊपर फिट होती है कि जब खलीफा राशिद मौजूद है तो उन्हें अपने डेढ़ ईंट की मस्जिद या पार्टी जत्था लादा नहीं बनाना चाहिए था मौला अली की बैत करनी चाहिए थी इसीलिए मौला अली ने उनके ऊपर जंगे मुसलत की बल्कि वह जंगें तो हजरत अली पर उन्होंने मुसलत की क्योंकि वजह वो बने हजरत अली ने तो कुरान का हुक्म पूरा किया है कि जब कोई मुसलमानों का गुरो बगावत करे तो उसके खिलाफ किताल करो जी सही मुस्लिम हदीस है जब एक खलीफा की बैत हो जाए और कोई और सार उठाए उसे कत्ल कर दो ठीक है अब यह चीज यजीद के मुकाबले पे हुसैन पे इसलिए नहीं लगती कि हम यजीद की बैत को ही नहीं मानते उसकी बैत तो तलवार के जोर पर ली गई है जबकि हजरत अली की बैत बैतेंसिस के साथ हुई है हजरत अली को उन्हीं ने खलीफा चुना है जिन्होंने अबू बकर उमर उस्मान को चुना है और फिर जो बुखारी में तफसीली हदीस तफसीलीवन हंड्रेड नंबर जिसमें हजरत उमर ने छह रुकनी कमेटी बनाई थी अली उस्मान तलहा जुबैर अब्दरमान ओफ और साद इब्न सादिबनबी वकाश और कहा इनमें से एक को खलीफा चुन लेना और उसमें से भी हजरत जुबैर ने अपना वोट हजरत अली के हक हाँ में डाल दिया हजरत तलहा ने अपना वोट हजरत उस्मान के हक हाँ में डाल दिया हजरत साद इब्न सादिबनबी वकाश ने अपना वोट हजरत अब्दुलमानबिन ओफ के हक हाँ में डाल दिया वो छह रुकनी कमेटी सही बुखारी में आता है फिर तीन रुकनी रह गई और उनमें से भी अब्दुलमान मिन ओफ ने कहा कि मुझे तो इस मामले में नहीं मैं पहले दो खिलाफा के साथ भी वजीर था तुम में से भी जो खलीफा बने मैं उसके साथ वजीर रहूंगा फिर पीछे हजरत अली उस्मान रह गए और अब्दुलमान मीन ओफ बन गए जज और दोनों ने कहा कि आप जो फैसला करेंगे हम मानेंगे तो अब्दुल मानबीन ओफ रदी अल्लाह तुमने कहा जब मैं फैसला करूंगा फिर इनकार की गुंजाइश नहीं होगी उन्होंने कहा ठीक है तो उन्होंने कहा पहले तो मैं तुम्हें हम खलीफा चुन लेते हैं तो उस्मान ने कि ना मैं हजरत ने कहा समझते थे दोनों क्या मुसलमानों की खिदमत उन्होंने अपनी को जाती तो नहीं करनी थी या जिनकी पूरी जिंदगी कुर्बानियों से इबारत हो उन्हें क्या तकलीफ है हजरत यूसफ असलाम तो पैगंबर थे उन्होंने बादशाह वक्त तो कहा था कि मुझे वजी खुराक लगाएं मैं अमीन भी हूं और इस मामले को बेहतर तरीके से चला सकता हूं तो आप ये कहेंगे यूसुफ लालची थे नहीं वो समझते थे कि मैं इस काम को बेहतर चला सकता हूं जिसना हमने समझा है कि हम दीन का काम सही तरीके से कर सकते हैं इसके लिए किसी मस्जिद में किसी फिरका को ज्वाइन करने की किसी मदरसा बनाने की जरूरत नहीं है यूट्यूब पर डालेंगे रसुल्ला की उम्मत इनशा सुनेगी और रसुल्ला के साथ अपना रिश्ता मजबूत करेगी सल्ला तो फिर हजरत बिन ओफ ने इंटरव्यूज़ लेने शुरू किए लोगों में देखा कि राय आमा क्या है डेमोक्रेसी वही बात मेजॉरिटी किसके साथ है मेजॉरिटी का मौकफ यह था कि हजरत उस्मान को खलीफा चुना जाए उसकी रीज़न सिर्फ एक थी कि हज़रत उमर का दौर बहुत डिसिप्लिन और सख्त था और हज़रत अली की तबीयत का भी उन्हें पता था कि ये एक और उम्र हम पे मुसलत हो जाएंगे तो इंसानी तबीयत सख्ती तो बर्दाश्त नहीं करती तो उन्होंने कहा अगर दो बंदे हैं तो यह सेफ साइड है कि हजरत उस्मान नरम दिल है फिर उनकी एज भी सेवेंटी टू ईयर्स उस वक्त ऑलमोस्ट हो चुकी थी 70 के करीब थे सेवेंटी प्लस थे तो अब्दुलरमान बिन ऑफ ने फिर भी मशवरा करने के बाद हजरत उस्मान को साइड पे लेके गए और कहा कि मुझे बताओ अगर मैं अली को खलीफा नॉमिनेट कर दूं तो क्या तुम उसकी बैत करोगे हजरत तो अली को साइड पर लेके खलीफा बना उन मैं बैत करूंगा? ये बुखारी की बड़ी लंबी है थ्री सेवन डबल जीरो हजरत उमर की शहादत का जो वाक्य है वो कुछ हिस्सा मैंने करबला में भी डाला है और ये पूरी स्टोरी को मैंने तीन चार लाइनों में नीचे साम अप भी किया हुआ नोट लिख के फिर हजरत अली को बिन ने कहा कि लोग हजरत उस्मान के बराबर किसी और को इस वक्त नहीं समझ रहे तो मैं हजरत उस्मान को खलीफा चुनता हूं और खलीफा चुनने के बाद उन्होंने हजरत उस्मान के हाथ में बैत की थोड़ी देर पहले तो वो जज थे उसके बाद जा रहे खलीफा वक्त की बैत भी करनी थी और सबसे पहले बैत हजरत अली ने की हजरत अबू बकर की बैत में वो इशू हुआ था छह महीने वाला बुखारी मुस्लिम में आता है लेकिन यहां कोई इशू नहीं हुआ हजरत अली ने बात कर ली तो फिर तो जरा अब मुझे बताएं ये दो बंदे जब बच गए थे इनमें से जब एक शहीद हो गया उसके बाद फिर राइट किसका था उम्म में कि वो खिलाफा संभालता तो ये कहना कि जी हजरत अली को उन लोगों ने खलीफा चुना जो उनमें से कुछ लोग कातलीन उस्मान भी थे झी ऐसे लोग भी थे इसलिए कि एक ही बंदा था जिसके ऊपर हजरत उस्मान के मुखालफी भी कहते थे कि यह बंदा अपराइट है खान साहब कर रहे हैं और ये कह रहे हैं उनके खिलाफ केस मैंने नहीं मुझसे किसी ने बनवाया था मुखालफिन तो पहले कहते हैं वो जा तो इसके ऊपर आप किसी को टॉन्ट करेंगे तो हजरत अली को अगर अपराइट उनके हामी उस वक्त मानते थे और मुखीन भी कहते थे कि हाँ ये बंदा है और उससे बढ़कर वो छह रुकनी कमेटी में आखिर में दो बंदों में वही एक बचे हुए थे तो मेरे ख्याल में तो जरूरत भी नहीं थी मशवरे की लेकिन इसके बावजूद आप देख लें हजरत अली की ला पॉइंट क्लियर कर दू बाज लोगों ने कहा कि आपने झूठ हजरत अली पर बांध दी है कि हजरत अली ने पहले बैत की है झूठ नहीं बांधा वो कहते हैं अब्दुल मानवी ने पहले किया है एड एना दिमाग हाँ क्लिप बनाए हुए मौलवियों ने मेरे खिलाफ वाबियों ने यार मुझे बताएं दुनिया के किस कानून में जज पार्टी होता है जज पार्टी होता है अब्दुलरहमान बिन ऑफ जज थे अब्दुलरहमान बिन ऑफ का आजत उस्मान की बैत करना पहले बंदे की बैत नहीं थी क्योंकि वो तो फैसला सुनाने वाले थे पार्टी कौन था हजरत अली को खलीफा बनाने वाले और हजरत उस्मान को खलीफा बनाने वाले ये दो पार्टियां थी तो सबसे पहले बैत फिर हजरत अली की बनती है और हजरत अली का बैत करना यह मैंने इसलिए लिखा था कि ताकि कोई खाली राफी इतराज़ न कर हजरत ऊस्मान की खिलाफत के ऊपर कि हजरत अली ने उसको एक्सेप्ट किया सबसे पहले एक्सेप्ट किया अब उस तरफ आ जाए इसके बावजूद के आप सबसे ज्यादा हकदार थे हजरत ऊस्मान के बाद और हजरत ऊस्मान की बिल्लिला ये देखें सही बुखारी में आता है जिस साल उन्होंने आखिरी हज किया जिसके बाद वो शहीद हुए हजरत उस्मान की नकसीर फूट पड़ी थी सही बुहारी में आता है और तबीबों ने आपको कहा कि आप, आप बचेंगे नहीं तो उस वक्त कई लोगों ने जोर लगाया कि आप ना अपना खलीफा किसी को बना दें हजरत उस्मान ने कहा नहीं ये काम मैं नहीं करूँगा अगर हजरत उस्मान के दिमाग में कोई फतूर होता है नाउजबिल्ला तो उस वक्त किसी को अपनी जगह खलीफा नामिनेट कर सकते थे उन्होंने नहीं किया उन्हें पता था कि यार ये तो बात गलत है ये तो मलुकीत वाला मामला है तो हजरत उस्मान की शहादत के बाद जब हजरत अली की बैत हुई है तो आप देखें हजरत अली के लिए कोई वोटिंग कराने की जरूरत ही नहीं थी वो हजरत उमर की कमेटी में से एक बंदा बचा हुआ था मुझे बताया हजरत उमर अगर कबर से निकल आए हजरत उस्मान के जमाने में और उन्हें बताया जाए कि आपके बाद ये छह रुकनी कमेटी दो में रह गई थी उनमें से ये तीसरा है तो वो कहेंगे चौथा तो फिर यही होना चाहिए और तो कोई नहीं बचा क्योंकि वो तीन तो पहले ही दसबरदार हो चुके हैं लेकिन फिर भी हजरत अली मस्जिद नबी में आए हजरत अली जैसी बैत किसी खलीफा की नहीं हुई है बंद कमरों में नहीं हुई बैत चंद लोगों ने नहीं चुना हजरत अली ने मजे नबी में आगे खुदबा दिया का का काम बैठे ने बनू मैदे गवर्नर उन मेरे घाटे फिट करने लगे जे। मैं इस हक में नहीं हूं कि इस बार को उठाऊं तुम तलहा जुबैर इनमें से किसी को खलीफा चुन लो क्योंकि अब्दुरमान फौत हो चुके थेमान के दौर में साद बन भी विकास वैसी को इंटरेस्ट नहीं रखते थे वही एक उस कमेटी में से थे या सईद इबन जैद थे उनको तो हजरत उमर ने भी कमेटी में शामिल नहीं किया अशरा अच्छा बशरम में से क्योंकि वो बहनोई थे हजरत उमर के इनमें से किसी एक को खलीफा चुन लो मैं तीनों खलफा के साथ वजीर रहा हूं मैं इसके साथ भी वजीर रहूंगा लोगों ने कहा नहीं हजरत खुद हजरत तलहा जुबैर ये कह रहे हैं कि आपके लेवल का इस वक्त कोई है नहीं है कि जो उम्मत को संभाल सके क्योंकि जो मुखालिफिन है ना हजरत उम्मान के वो भी आपके अलावा किसी के ऊपर राजी नहीं होंगे अंदाजा करें उन दिनों में अलमोता मालिक में मुसन्न अब्दुल रजाक में मिलता है जब ईद की नमाज का वक्त आया तो हजरत अली ईद की नमाज पढ़ाने के लिए निकले हजरत उस्मान को तो नहीं वो निकलने देते थे मस्जिद में भी उन्होंने कब्जा किया हुआ था हजरत अली के पीछे नमाज वो पढ़ लेते थे जाहिर हज़रत अली का एक स्टेटस भी था ना अहलुल्बित होने की वजह से और फिर वो मुखालफिन भी उनमें से कई साहबा भी थे साहब शजरा भी थे बहल जो एक्टिविटी हुई वो तो गलत की हम तो उसमें हजरत ऊस्मान के साथ हैं अहमद ला बहल हजरत अली ने उस वक्त कहा कि मैं तीनों के साथ रहूं चौथे के साथ भी रहूंगा साहब ने कहा नहीं हजरत आप लेकिन उनको पता नहीं था कि किस बंदे को अपने ऊपर खलीफा नॉमिनेट कर रहे हैं जीरो टॉलरेंस ये तो इसी तरीके से कि पाकिस्तान के सारे मदारिस और बोर्ड इंजीनियर मंदिर मिर्जा के वाले कर दिए जाए फिर मैं इनकी डिग्रियां चेक करूंगा और बताऊंगा कि कौन डिग्री का है है कौन नहीं जो कुरान सुनत को मानता ही नहीं उसने डिग्री लेके क्या करना है जीरो टॉलरेंस हजरत अली ने मां एक जुमला बोला था जो तारीख में कोट किया जाता है उन्होंने कहा था या अदल होगा या गोशा नशीनी होगी अगर मैं गोशा नशीन हूंगा तो फिर तुम्हारे मामला तुम खुद देखो लेकिन अगर मुझे खलीफा चुनोगे फिर मैं अदल से काम लूंगा फिर मैं गोशा नशीन नहीं हूंगा हाँ बाख्तियार वजीर आजम हूंगा फिर मैं किसी के इशारों पर कुछ नहीं करूंगा ये वो वाली बात आज की लैंग्वेज में मैं आपको समझा रहा हूं खलीफा का मतलब फिर यह है कि फिर मेरा हर ऑर्डर माना जाएगा लोगों ने कहा जी हजरत बिल्कुल तो फिर पहला एग्जेक्टिव ऑर्डर जो था ना वो ये था कि हजरत उस्मान के सारे गवर्नर माजूल जिनकी वजह से यह रियाया खलीफा राशिद के खिलाफ हो गई जिसमें खलीफा राशिद का कसूर नहीं था उन गवर्नरों का कसूर था और हो गए सारे माजूल मुआविया बिन अबी सुफियान के इसीलिए फिर हजरत अली ने जंग सिफीन उनसे लड़ी उनकी जगह साल बिन हुफ को गवर्नर शाम बना के भेजा था बाकी सब के सब माजूल किए और बदरी साहबा को सीनियर साहब को उन्होंने खलीफा लगाया को जिनके बारे में बुखारी में अधीश है अंसार मेरे बाद और लोगों को तुम पर तरजीह दी जाएगी सबर करना यहां तक के हौजे को पे पर आके मुझे मिलना हाँ हजरत अली ने अंसारी साहबा को फ्रंट पे लेके आए तो जाहिर है कि मुझे बताएं जो पोस्टों में बैठे हुए थे उनको कहां हजरत अलीम हो सकते थे या एक प्राइम मिनिस्टर आके कोई ऐसी एक्टिविटी परफॉर्म कर दे कि किसी दो नंबर आदमी को उसकी बड़ी पो से हटा दे तो उस वजीर की अपनी कुर्सी जो है वो खतरे में पड़ जाती है किसी माफिया के साथ मुकाबला करने की कोशिश करे उसकी अपनी कुर्सी स्टेक पे लग जाती है लेकिन उस जमाने में चुके बैत वाला सिलसिला था वहां तो फिर ये नहीं था होता सिलसिला हजरत अली फिर दुनिया और आखिरत में इमाम होते थे उनके हाँ इसीलिए किसी ने चूं चाह नहीं की चुप करके सब के सब मजूर हो गए एक ने की हजरत उसको कुचलने के लिए वो तो उन्होंने कुरान नेजों पे उठा लिए वो पूरी तहकीम का इशू हुआ वो वीडियो रिकॉर्ड हो चुकी है इनशाला कुछ दिनों में इन शाह अपलोड हो जाएगी हमने और जिस तरीके से इन्होंने किया वरना तो काम तो हो गया था मालिक अस्तर तो अमीर शाम के खैमों तक पहुंच चुके थे बस एक नारे हैदरी रह गया सी आ ठीक है तो ये इस तरह के जो मामला होते हैं ना मेरे भाई वो बात कहाँ से कहाँ चली थी मैं पता नहीं कहाँ से कहाँ चला गया हाँ तो ये खलीफे वक्त जब मौजूद होता है ना उस वक्त है इन जमात मुराद जमातमसलम का अमीर नहीं है इससे मुराद है मुसलमानों की अमारत जिसके पास बैत के साथ हो उसके साथ है ये पार्टियों के अमीर इससे मुराद ना जमात इस्लामी का अमीर है ना तबलीगी जमात का अमीर है ना जमातुल उलमसलिमी का अमीर है ना दावत इस्लामी का अमीर है ना पीटीआई का अमीर है ना जे यू आई एफ का अमीर है ना नू ली का अमीर है इससे मुराद है मुसलमानों का ओवरऑल जो इस वक्त खिलाफत इस्टेब्लिश नहीं है और फिर भी अगर किसी को समझ नहीं आती और समझता है कि नहीं ये लाजमी है तो इनसे पूछें कि जब वाकई सही अमीर और खलीफा दुनिया में मौजूद था जिन लोगों ने उनकी बेहतनी की है वो जालियत की मौत नहीं मरे તમ ક્યાંમત તક જવાબ દેના ઓર વાકી યહ જિતને જમાતુલ મુસ્લમીન વાલે આયા હે ના વો ફિર મેને મેરી કરામત સાબ કહા તુસી મુડ કે ઓને થા આના ઈ ની પત્તર હો જાવગે કે મનુ હુકમ ચાહીદ હે અમીર શામ દે બારે ચ કે जिને વાકી ખલીફા વક્ત દી બૈત નહીં કી તો વો જહલિયત કી મોત નહીં ભરા ઓર અગર વો નહીં મરે ના ઓરિજિનલ ખલીફા કી બૈત ના કરકે તે ત્વાડે જાલી ખલીફા ત્વાડે જાલી અમીર ઉના નુ ના મન કે સી કોઈ જહલિયત દી મોત નહીં પે મરદે जिનાને ઓરિજિનલ નુ નહીં મરયા ઠીક હે ઓર ઇસમે जहर अहमद फैजी साहब की बात ऐड करूंगा उन्होंने बड़ी प्यारी बात की खुद ब्रिलियली में उन्होंने ब्रलियों को भकी दी कि तुम लोग कहते हो कि जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी का पाँव अपनी गर्दन पे ना माने वो अल्लाह का वली नहीं है जो उनकी बैत का पटा उतार दे वो अल्लाह का वली नहीं है क्योंकि तमाम ओलिया के गर्दन पे उनका पाँव है ए जो इन्होंने कहानी बनाई हुई है वो किसी दर घोसिया में भी लिखी हुई है हम तो नहीं मानते उन्होंने कहा कि जो अब्दुल कादिर जिलानी की बैत ना करे उनका पांव अपनी गर्दन पे ना माने उसको कहते हो कि तुम्हारी गर्दन पे खिंजीर का पांव और तू मरदूदे बारगा और जो मौला अली की बैत ना करे उल्टा उनके खिलाफ तलवार उठाए ओदी गर्दन उते किस खिजीर का पैर वो तो सूर सूर को ही होना चाहिए किसी वाभी का पैर होना चाहिए आ, फैजी साहब मैंने आज जवाब ढूंढ लिया सूअर का पैर होगा उसकी गर्दन पे जो अब्दुल गजा जिलानी को पीर ना माने और जो अब्दुल का के पीरों के पीरों के सारे पीरों का पीर मौला अली है जो उसकी बैद ना करे उसकी गर्दन पे भी कर पाऊं क्योंकि हमारे बाबा जी कहा करते थे सूरंदे सूर लेना बड़े तो बड़े बड़े लोग करा एदा एदा सूर देखे हम टाइम मिलने देखे जब मसला कोई कुरान में दिस में मौजूद ना हो फिर बुजुर्गो के अखबाल से खस करना चाहिए ना हाँ तो कोई कुरान दिस मुझे नहीं मिली थी तो मैंने फिर खादम रिजवी साहब के फरामीन से लिया कि हाँ सूर से कोई बड़ी चीज चाहिए थी तो नहीं नहीं मानते यार एक तस्वीर में परोया हुआ जो है वो एक इताद बन चुका हुआ हमारे मुतालबात आपके सामने हैं हम आपको बारह ये कह चुके हैं कि एल जो बंदी और बरेलवी इतिहाद एक तस्वीर की तरह हो चुका है एक कुत और ताकत बन चुका है तो तस्वीर भी जरा वे दाना सी ना जहर बाकी ने छोटे छोटे सबसे बड़ा बरेलवी थले मराब होता है ना ये बरेलवी ने हाँ। बाकी छोटे छोटे दाने ने, बल्कि वो तैतीस के बाद एक जो दाना था ना छोटा सा वो साहमान ने जज बनने तो तो आप का आपने बताया ना सर इसमें एक रिवायत पेश की जाती है कि आप दोनों में से ये शर्त होगी कि आप सीरत शेखैन पे चलेंगे

ये बात तो आप हजरत अबू बकर उमर के सामने भी रखें तो वो भी यही कहेंगे उन्होंने कब क्या कि आपने हमारी सीरत पे अमल करना है ठीक है ये तो मेरे जैसा एक बंदा जो गुनाहार आदमी है आप मुझे आगे कहना कि जी मैंने आपके ऊपर नहीं चलना मैंने कुरान दिस के मुताबिक चलना है तो मुझे तो बुरा नहीं मानना चाहिए कुरान सुनत को लेकर चलना है ना तो ये रीजन नहीं थी जो वो लोग कहते हैं ना कि वो हजरत अली चूके एक थोड़े हार्ड लाइनर थे तो इस वजह से लोग डरते थे कि जी शायद कुछ और ही ना हो जाए मसला अगर यही मसला होता तो चौथे खलीफा भी ना उनको लोग मनने देते ये वजह नहीं थी वजह वही थी जो मैंने आपको बताई है और ये गैर मुस्लिम लिखते हैं इस्लामी तारीख में कि अगर हजरत उमर के बाद हजरत अली को खलीफा चुन लिया जाता तो मुसलमानों को एक उम्र और मिल जाता ये गैर मुसलमो ने इस्लामिक हिस्ट्री के ऊपर कॉमेंट्स किए हुए हैं ठीक है तो बेसिकली वजह वही थी कि वो हजरत उमर वाली सख्ती को कॉन्टिन्यू नहीं रखना चाहते थे